बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, सबके घरों में खैरियत रखे। आज डॉक्टर्स किचन के एक और एपिसोड के साथ हाजिर हैं। एक और मज़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और ज़रूर बताइएगा। अच्छा, आज हम आपके लिए बना रहे हैं फ़िश करी या फ़िश मसाला या फ़िश का सालन, जो आप अपनी आसानी के लिए समझ सकते हैं। ठीक है, उसके लिए बहुत थोड़ी सी चीज़ें चाहिए हैं। तरीका थोड़ा सा आपको, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि तरीका हर किसी का फ़र्क होता है और टेस्ट थोड़ा सा फ़र्क होता है। चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ उसके लिए कौन कौन सी चाहिए हैं। मेरे पास ये 8 से 10 मछली के स्लाइसिस थे। रोहू मछली मैंने यूज़ की है। ये थे, मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैंने इसमें से कुछ जो है वो थोड़ा सा टाइम सेव करने के लिए चूल्हे पर रख दिया फ्राई होने के लिए। ठीक है, ऑयल डाल के 1 से 1.5 कप जितना ऑयल लेके उसमें मैंने फ्राई होने के लिए रख दी है। मछली धोने का तरीका जो है मैंने अपनी दूसरी रेसिपी में आपको बताया था, बहुत इजी सा। आप ज़रूर मेरी रेसिपी ट्राई कीजिएगा, देखिएगा। और उसमें मैंने आसान तरीका बताया है कि मछली की, आपको जिन लोगों को बहुत ज़्यादा स्मेल आती है मछली की, उनके लिए आसान तरीका क्या है। ठीक है। अच्छा, उसके बाद इसको मैंने सिर्फ 2 चम्मच सिरका और उसमें अपना थोड़ा सा नमक और मिर्च डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था मैरिनेट होने के लिए। ठीक है। उसके बाद 4 दरमियाने साइज़ के प्याज और 3 दरमियाने साइज़ के टमाटर, उनको मैंने कुकर में पानी डाल के थोड़ा सा उसको गला लिया है, कुकर बंद करके। गलाने के बाद उसको मैंने पीस लिया है ब्लेंडर में, और ये मैंने उसको चूल्हे पर रख दिया है। थोड़ा सा टाइम सेव हो जाएगा, उसका पानी जो है वो खुश्क हो जाएगा। ठीक है, ये देखें, अभी इसमें मैंने और कुछ नहीं डाला, ये सिर्फ प्याज और टमाटर है। इसको मैंने पीस के टाइम सेव करने के लिए चूल्हे पर रख दिया ताकि थोड़ा सा ड्राई हो जाए। अच्छा, उसके बाद इसमें हम 1/2 कप दही डालेंगे। इसको मैंने फेंट के रख लिया है। ठीक है, नमक मिर्च डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, हरा धनिया और हरी मिर्चें वो हम इस पर पसंद डालेंगे। ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको फ़िश दिखा देती हूँ। चूल्हे पे डालती हूँ तो आपको साथ ही दिखाती हूँ। ये देखें, थोड़े से छींटे उड़ा रही है। अच्छा, ये मैंने ऑयल में इसको फ्राई करने के लिए रख दिया है, जैसे मैंने आपको बताया था। थोड़ी सी मैरिनेट की हुई है। अब इसको मैं फ्राई कर लूँगी थोड़ा सा। ठीक है, इस तरीके से फ्राई करके देखिएगा, बहुत डिफरेंट बनेगी। और ख़ास तौर पे वो लोग जिनको बहुत ज़्यादा चटपटे और स्पाइसी से खाने पसंद हैं, उन्हें बहुत मज़े की लगेगी। क्या अंदर से फिश है वो फीकी फीकी नहीं होगी। बस थोड़ी सी ये और हो जाएगी। दूसरी साइड से मैंने पलट दिया है। देखिए कलर कितना अच्छा आ रहा है। जैसे थोड़ा सा और होता है तो मैं इसको निकाल लेती हूँ और फिर आपको बताती हूँ कि आगे हम क्या करने वाले हैं। ये हो गई है दूसरी साइड से भी, इसको मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में, और फिर आपको बताती हूँ कि आगे क्या करना है। देखिए, बस मैंने बहुत ज़्यादा लाल नहीं किया, थोड़ी सी बस गोल्डन गोल्डन कर ली है। आपको जौन सी फ़िश पसंद हो आप वो ले सकते हैं। मैंने रोहू ली है, हमारे घर में ज़्यादा ये पसंद की जाती है। मैंने इसको निकाल दिया। बिस्मिल्लाह। इसको मैं इसी तरह से बाकी के भी स्लाइसेस जो हैं मैं फ्राई कर लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखें, बाकी के भी जो है वो मैं इसी तरीके से फ्राई कर लेती हूँ। थोड़ा सा ये जैसे एक साइड से होती है तो मैं इसको पलटती हूँ। देखें, साथ ही इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया। बस थोड़ा सा ये अभी जल्दी से हो जाएगा। अच्छा व्यूअर्स, जितनी देर तक फ़िश जो है वो फ्राई हो रही है उतनी देर तक मैं आपको नमक मिर्च बता दूँ। इतनी फ़िश के लिए मैंने ये 1 टेबल स्पून जो है तकरीबन मिर्च, सुरख मिर्च की ली है। ठीक है, और 1/2 टीस्पून हल्दी की और 1 टीस्पून जो है वो नमक की ली है, क्योंकि नमक हमने फ़िश को मैरिनेट करते हुए भी लगाया था। उसको मैंने 1/2 कप जितने पानी में मिक्स कर लिया है। ठीक है, ये देखें, पानी में मिक्स कर लिया है मैंने। ये थोड़ा सा डिफरेंट तरीका आपको लगेगा। अच्छा,
ये मैंने अच्छे से मिक्स करके रख लिया। इसको अभी हम भूनेंगे और उसके साथ ही हम अदरक लहसुन भी डाल के फ्राई करेंगे। अच्छा, जब तक जो है ये मसाला मैं देख लूँ। ये देखें बहुत अच्छा सा पानी जो है वो इसका खुश्क हो गया है। ठीक है, ये देखें। अक्सर जो आपको पता है कि गैस का भी मसला होता है, अभी आज हमारे यहाँ भी गैस कम है, तो इसलिए मैंने पहले से थोड़ा सा टाइम बचाने के लिए रख लिया था। ठीक है, आप भी इस तरह कर सकते हैं। ये देखें पानी इसका खुश्क हो गया है। अब इसमें जब तक फ़िश हो रही है मैं इसमें डाल देती हूँ। ये छोटे छोटे तरीके होते हैं, बजाय इसके कि हम हर वक्त चिकविश का ऐसे ही करते रहें, तो हम उसका थोड़ा सा अल्टरनेट ढूंढ सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा टाइम बचाने के लिए आप पहले से थोड़ा सा रख लें, टाइम से पहले रख लें चीज़ों को पकाने के लिए। 2 हरी मिर्चें बस मैं इसमें डाल रही हूँ और इसको थोड़ा सा ढाँप देती हूँ। फ़िश मेरी हो गई है। जब तक मैं बस ये फ़िश हो गई मेरी, तो इसको मैं निकाल लेती हूँ और आपको बताती हूँ आगे से हमने क्या करना है। अच्छा, प्याज टमाटर का जो चूल्हा है वो मैंने बहुत हल्का कर दिया है, ताकि जब तक मैं इसका मसाला भूनूँ थोड़ा सा अलग से, तब तक वो है बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होगा। फिश ये मैंने सारी निकाल दी है। अच्छा, ऑयल जो है आप देख रहे हैं थोड़ा सा ज़्यादा है, तो इसमें से मैं हाफ़ ऑयल जो है वो निकाल लूँगी और बाकी के हाफ़ जो है वो फिर आपको बताती हूँ। ये देखें मैंने हाफ़ ऑयल जो है वो निकाल दिया है। ठीक है, और ये बाकी जो है उसमें मैं अब ये चीज़ें शामिल करती हूँ। सब पहले हम ये मैंने चूल्हे से हटा दिया। ठीक है, क्योंकि ऑयल जो है वो ज़्यादा गर्म है, तो चूल्हे से हटा के इसमें अपने ये अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ, तकरीबन 1 टीस्पून। ठीक है, भर के इसको थोड़ा सा मैं हिला रही हूँ। अदरक लहसुन की खुशबू जो है वो बहुत मज़े की आ रही है, जैसे फ्राई होता है। ये देखिए बस ये हो गया, तो इसको मैं चूल्हे पे कर देती हूँ। थोड़ा सा टेम्परेचर नॉर्मल हो गया है। ठीक है, इसके साथ ही ये जो मैंने आपको बताया था नमक मिर्च सारा पानी में मिक्स किया, वो सारा मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। वैसे तो आप इसको डायरेक्ट जो है वो प्याज और टमाटर का जो मसाला है उसमें भी डायरेक्ट नमक मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आपको जैसे बताया कि तरीका फ़र्क होने से टेस्ट भी फ़र्क हो जाता है। बस इसको चूल्हा तेज़ करके थोड़ा सा मैं फ्राई कर लेती हूँ। ये देखें व्यूअर्स, मसाले ने भुनना शुरू कर दिया है। अच्छा भाई, मुझे सब कह रहे हैं कि आपने ना सिर्फ इसी तरीके से ही डालनी है नमक मिर्च, तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप जब ये बनाएंगे तो प्लीज़ इसी में ही डालिएगा, प्याज टमाटर में मत डालिएगा। ठीक है, क्योंकि वो तरीका जो है वो फ़र्क हो जाएगा, तो इसलिए आपने ये वाला तरीका फॉलो करना है, तो इसी तरीके से बनाइएगा। हाँ, तो इसमें कोई वो बुरी बात नहीं है, अब मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ तो कोई बात नहीं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इससे ज़रूर फ़र्क पड़ता है। ठीक है, ये देखें बहुत अच्छा सा भुन रहा है और खुशबू तो बहुत ही मज़े की आ रही है। जैसे ही सालन बनेगा ना नाज़रीन, तो आपको खुशबू नहीं आ सकती, लेकिन आप शक्ल देख के आप यकीनन आपको पता चल जाएगा कि बहुत ही मज़े का है। ये देखें बिल्कुल A1 किस्म का मसाला जो है वो भुन गया। इसको ज़्यादा देरी नहीं लगेगी, क्योंकि इसमें सिर्फ नमक मिर्च है जो हमने पानी में मिक्स करके डाली है और अदरक लहसुन डाला है। तो ये देखें चमचे के ऊपर हमने लिया है, देखें किस कदर बॉयल हो रहा है, चमचे के ऊपर भी आपको नज़र आ रहा है। ये देखें चमचे के ऊपर भी पता चल रहा है कि पक रहा है, तो बस ये हो गया तैयार। ठीक है, बस अब मैं इसको हटाती हूँ चूल्हे से और अपना दूसरा पैन जो है वो इधर ही ले आती हूँ। ठीक है, ना भी बंद करती तो खैर, अगर मैं चूल्हा ना भी बंद करती व्यूअर्स तो खैर थी। ठीक है, ये देखें पानी इसका बिल्कुल ड्राई हो गया है, बिल्कुल ड्राई रह गए हैं ये प्याज टमाटर। अब इसमें मैं ये वाला जो मसाला है वो शामिल कर रही हूँ, क्योंकि हमने ये टाइम सेव करने के लिए 2 अलग अलग काम कर लिए हैं। तो ये देखें एकदम से मसाले ने भी पकना शुरू कर दिया है। ठीक है, थोड़े से छींटे उड़ेंगे, ध्यान से काम करें। बस इसको मैं थोड़ा सा साफ़ कर लूँ। अच्छे से साफ़ करके सारा मसाला आप इसमें डाल दें, क्योंकि सारा असर जो है वो इसी में होगा। ये देखें
से साफ़ कर दिया। बस ये देखिए, मैं आपको बता रही हूँ, घुमा के छींटे उड़ रहे हैं, इसका मतलब है कि मसाला जो हमारा तैयार है, क्योंकि हमने उसका पानी पहले से खुश्क कर लिया था। ये देखें बहुत अच्छा सा। बस इसको अब 2 मिनट के लिए और भूनने देती हूँ मैं, चूल्हा थोड़ा सा तेज़ करके, और फिर आपको दिखाती हूँ। मसाला अच्छे से भुन गया है व्यूअर्स, मैं अब डोई जो है वो निकाल रही हूँ। ठीक है, क्योंकि अब हमें चमचा इसमें चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मज़ीद। ठीक है, चूल्हा मैंने बिल्कुल हल्का कर दिया है। अब मैं फ़िश जो है वो बहुत आराम से इसमें शामिल कर रही हूँ। ठीक है, आराम से आपने रख देनी है। इस तरीके से ये देखें, फ़िश मैंने शामिल कर दी है नाजरीन। अब आपने इसको चमचा नहीं हिलाना, ठीक है, क्योंकि फ़िश वैसे ही बहुत नाजुक होती है। देखें, एक दफ़ा मैंने इसको पकड़ के बर्तन को आराम से इस तरह से हिलाया। ठीक है, और बस। अच्छा, अब इसमें हम इस वक्त पानी नहीं डालेंगे। ठीक है, ये जो दही मैंने बताया था आपको, 1/2 कप था। ठीक है, उसमें थोड़ा सा 1-2 चम्मच जितना पानी डाल के मैंने उसे अच्छा सा बीट कर लिया, बिल्कुल स्मूथ हो गया। ये हम डाल के, अच्छा, दही शामिल करने से ये होता है कि इसकी जो ग्रेवी बनेगी ना, बहुत ज़्यादा स्मूथ और मुलायम बनेगी। आप चेक कीजिएगा उसका टेक्सचर जो है वो कितना अच्छा आएगा। इसको मैं साफ़ कर लेती हूँ अच्छे से। बर्तन को प्लीज़ इसी तरह जो है, जो भी चीज़ें डालें सिंक में मत छोड़ दिया कीजिए, अच्छे से साफ़ कर लिया करें, चीज़ों को ज़ाया मत किया करें। ज़रूरी नहीं आपके पास कोई चीज़ ही हो तो आप उसे साफ़ करें। ख़वातीन जो हैं उनको सब पता होता है किस तरह चीज़ों को साफ़ करना है। बस इसको हमने किया, चूल्हा में एक दफ़ा तेज़ करती हूँ, इसको एक दफ़ा फिर बस ऐसे हिलाया, और इस पर मैं ढक्कन दे देती हूँ। एक बॉयल आए तो इसका चूल्हा जो है मैं हल्का करके इसको दम पे कर देती हूँ। ठीक है, और दम पे आप इसको तकरीबन, क्योंकि फ़िश हमने फ्राई की हुई है तो इसको बहुत कम टाइम लगेगा, मेरे ख्याल में 5 से 6-7 मिनट लग जाएंगे बस। ठीक है, जैसे ही उसका ऑयल जो है वो ऊपर आना शुरू होगा ग्रेवी का, और मसाला अच्छे से भून के साइड पे हो जाएगा, आपको खुद ही पता चल जाएगा। सब माशाल्लाह बहुत एक्सपर्ट हैं, सबको पता है कि सालन तैयार होने की क्या पहचान होती है। जैसे ही तैयार होता है मैं आपको दिखाती हूँ। बस ये बॉयल होना शुरू हो गया है, मैं इसका चूल्हा जो है वो हल्का करने वाली हूँ। ठीक है, ये देखें व्यूअर्स, सालन तैयार है बिल्कुल मछली का। देखिए, आप ऊपर देख सकते हैं कि ऑयल जो है वो आ गया है। हमने क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं डाला था, इसलिए थोड़ा थोड़ा ही नज़र आ रहा है आपको। अच्छा, आखिर में हम ये 1/2 टीस्पून से 1 टीस्पून जितना आपको पसंद हो गरम मसाला डाल देते हैं, और हरा धनिया अगर आपको पसंद है तो आप डाल लें। वैसे फ़िश के मसाले में थोड़ा कम ही होता है धनिया, मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ। ये देखें हमारे अच्छा, इसकी फ़ाइनल लुक जो है वो टाइटल पे ज़रूर देखिएगा। मैं आपको इसको डिश में निकाल के फिर इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसी लगी डिफरेंट सी रेसिपी। आज के लिए इतना ही, आइंदा किसी और रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।